अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैंने दराज से साटा केबल मंगवाई थी जो कि USB टू साटा है। चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं कौन सी हमने साटा केबल मंगवाई। ये देखें, जू ग्रीन की तरफ से मुझे साटा केबल आई है। ये पैकिंग आप चेक कर सकते हैं। ये भी चीज़ आई है कि यू ग्रीन फास्ट चार्जिंग स्पीड। इसको बाद में चेक करते हैं। ये इसका पावर अडाप्टर है। ये हमारे पास USB 3.0 है टू साटा कन्वर्टर। ये देखें, स्पोर्टेड लिखा हुआ है। आप इसमें रीड आउट कर सकते हैं कि स्पेसिफिकेशन में हमारे पास स्पोर्टेड है 2.5 और 3.5 इंचेस जो है साटा हार्ड डिस्क उसके लिए है। स्पोर्ट UASP प्रोटोकॉल, और ये USB साटा 3.0 है और 2.0 भी सपोर्ट करता है और 1.0 भी। ये इसकी स्पेसिफिकेशन आप चेक कर सकते हैं। और डाटा स्पीड इसमें लिखी है 5 गीगाबाइट पर सेकंड जो है वो उसकी स्पीड है। और विंडो जो है, विंडो, लिनक्स, मैक और OS के लिए कंपैटिबल है। ये आप इसकी पूरी स्पेसिफिकेशन रीड आउट कर सकते हैं। अभी हम इसे ओपन करते हैं। ये कुछ मैनुअल है, मैनुअल दिया गया है इसका यूज़। ये मैनुअल को कौन पढ़ता है, इसको साइड पे करते हैं, इसको भी साइड पे। ये हमारे पास USB टू साटा कन्वर्टर यू ग्रीन की तरफ से। बहुत ही प्यारी लुक है इसमें। और ये इसका पावर अडाप्टर है। इसको भी हम ओपन कर लेते हैं। ये देखें, यू ग्रीन की तरफ से हमारे पास इसका पावर अडाप्टर जो है 2 एम्पेयर का। ये आप रीड आउट कर सकते हैं। इसमें 2 एम्पेयर का पावर अडाप्टर है। अब इसको हम यूज कैसे कर सकते हैं। हमारे पास इसमें लिखा हुआ है 2.5 और 3.5 दो हार्ड डिस्क हमारे पास लिखी गई हैं। हम इसको जरा साइड पे करते हैं। हमारे पास ये 2 हार्ड है। ये इस लैपटॉप की है और ये हमारे पास सिस्टम की है। यानी कि ये सिस्टम में हार्ड डिस्क लगती है और ये लैपटॉप में लगती है। इस लैपटॉप की हार्ड को हम 2.5 कहते हैं और ये जो सिस्टम में लगती है इसको हम 3.5 कहते हैं। अब हमारे पास लैपटॉप जो है वो छोटा होता है और ज़रा हमने उसको कैरी करना होता है, इसलिए उसमें छोटी हार्ड और जो कम पावर लेती हैं वो वाली हमने हार्ड लगानी होती है। और इसमें हमने जो है वो ज़्यादा पावर वाली भी हार्ड लग जाए, यानी कि हमारे पास PC में ज़्यादा पावर वाली भी हार्ड लग जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब हमारे पास इसमें लगाने का जो तरीकाकार है वो देखें। इसमें जो है ये हमारे पास हार्ड डिस्क है, ये लैपटॉप की है। लैपटॉप की हार्ड के लिए जस्ट ये कनेक्ट करना है इस तरह। इसमें कनेक्ट करके
ये आपने यूएसबी जो है ये जस्ट लाइक है जिस तरह आप फ्लैश ड्राइव लगाते हैं उस तरह लगा लेनी है, तो आपकी ये हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो जाएगी। मगर आपने इस बात का ध्यान रखना है कि हार्ड डिस्क हिले ना, जब आप लगा रहे हो तो हार्ड डिस्क हिले ना, हार्ड डिस्क को झटका ना लगे, इससे आपकी हार्ड भी डैमेज हो सकती है। आपने इस बात का खास ख्याल रखना है, चाहे आपकी लैपटॉप की हार्ड हो चाहे आपकी पीसी की हार्ड हो। और अब अगर हमने वही हार्ड पीसी की लगानी है, फर्ज करें हम पीसी की हार्ड लगाना चाह रहे हैं, तो हमारे पास वही देखें जैक है, सेम जैक है, इसी तरह ये लग जाएगा। मगर इसमें हमें पहले ये पावर देनी पड़ेगी, यानी कि आप यहाँ पे पहले पावर लगाएंगे, पावर लगा के फिर ये जो यूएसबी वाली केबल है ये आप पीसी में या लैपटॉप में लगाएंगे और इससे आप इजीली डाटा ट्रांसफर कर सकते हैं। ये मोस्टली केबल डाटा ट्रांसफर के लिए, हार्ड डिस्क चेक करने के लिए यूज होती है। ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको रिव्यू कराया यूज ग्रीन की SATA टू USB कन्वर्टर का। आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।